घर जा रही थी। रास्ते में इसकी कार का ईंधन खत्म हो गया। इसने गाड़ी पार्क की और पैदल सड़क पर चल पड़ी। इसका ख्याल था कि इसे कोई बस मिल जाएगी और वो इसमें सवार होकर घर पहुंच जाएगी। थोड़ा फासला करने के बाद थोड़ा फासला तय करने के बाद एक कार सड़क के किनारे दिखाई दी। वो मदद के लिए उसे आवाज देने की वाली थी कि आसमानी बिजली चमकी और उसकी रोशनी में उसने देखा कि एक शख्स कार में से एक लड़की की लाश बाहर घसीट रहा है।